भाईजान, ये है पंजाब का असल कल्चर। सर्दियों का मौसम चल रहा है, सो बुजुर्ग नौजवान इकट्ठे होकर आग सेक रहे हैं, फ़न कर रहे हैं, सियासत पे बात हो रही है। और ये बुजुर्ग जो हैं सिगरेट के सूटे लगाए जा रहे हैं, ज़राइद पे बात हो रही है, रोज़मर्रा के मामलात पे बात हो रही है, और फ़न के तौर पर एक दूसरे की लेग पुलिंग भी की जा रही है। ये वो बंदा है जो आग शुरू करता है। हाँ, आग वाला बंदा है। हाँ, ऐसा खर्चा नहीं तले ठीक है। ऐसे बहुत तो संग है। वाह, कितने मेरे भी इधर आओ तो सामने साइन आज कहीं मामले आज हाँ बस ठीक। ए नटे ना तमाशा है पिया पुरानी वही थी यार तक खट्टू मिलते हैं तो हर शाय मिलते बिया क्या है सिराने माया को जुलदा पिया क्या प्रोग्राम है खट्टू क्या होता है? खट्टू चार पाई पे खट्टू क्या होता है? अगर आपको गाली शाली आएगी मैं काट दूंगा। और पता चले सराय की असत्यारी नहीं कितनी बैठे ऐसे हाँ ए गुलकार गासन अच्छा लोक सिंगर ये भी मजा सर्दी में है। असर झिके कनु शुरू थी वेंदी भा अच्छा जबरदस्त मैं परे क्वालिटी में कि तनूर रोटी लेंदे